सो हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। मैं मोहम्मद सरीफ एक बार फिर से आपके लिए HVAC कोर्स के अंदर अपनी सेकंड सीरीज में एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। आज की वीडियो में हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं वो है लॉज ऑफ परफेक्ट गैसेस, यानी परफेक्ट गैसेस के ऊपर जितने भी लॉज हैं उन सबको हम आज एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो चलिए पहले तो समझते हैं परफेक्ट गैस होता क्या है। ए परफेक्ट गैस मे बी डिफाइंड एज ए स्टेट ऑफ सब्सटेंस हुज एवोपरेशन फ्रॉम इट्स लिक्विड स्टेट इज कंप्लीट। मतलब एक ऐसा सब्सटेंस जिसका एवोपरेशन लिक्विड स्टेट से कंप्लीटली वो वेपर में कन्वर्ट हो जाए, यानी कि वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं परफेक्ट गैस। मतलब जब हमारा जो लिक्विड स्टेट है किसी सब्सटेंस का वो पूरी तरीके से एवोपरेट हो जाए कंप्लीटली, पूरी तरीके से, ना, तो वो हमारा कहलाता है परफेक्ट गैस। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। जो सुपर हीटेड वेपर्स होते हैं वो एक परफेक्ट गैस की तरह बिहेव करते हैं, एक ये पॉइंट भी हमें ध्यान रखना है। तो दो पॉइंट मैंने बताया परफेक्ट गैस की पहचान क्या है। एक तो उसका स्टेट ऑफ सब्सटेंस, जो लिक्विड स्टेट है वो कंप्लीटली क्या हो जाए, एवोपरेशन हो जाए, नहीं एवोपरेट हो जाए, भाप में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, और जितने भी सुपर हीटेड वेपर्स होते हैं वो ऐसे परफेक्ट गैस के तौर पे बिहेव करते हैं। और इसकी जो परफेक्ट गैस की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे, हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होते हैं उनके बेसिस पे हम इनको डिस्क्राइब करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं जो इसकी, एक तो होता है प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर ऑफ द गैस, यानी हमारा जो गैस है उसका प्रेशर कितना है, उसका वॉल्यूम कितना है, उसका टेम्परेचर क्या है। इन तीन वेरिएबल्स के अकॉर्डिंग हम डिफाइन करते हैं या इसको एक्सप्लेन करते हैं हमारे लॉज ऑफ परफेक्ट गैसेस को। तो जो हमारा सबसे पहला लॉ आता है इसके लॉज ऑफ परफेक्ट गैस के अंदर, वो हमारा बॉयल्स लॉ। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लॉज है, काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है बॉयल्स लॉ। इसकी जो इक्वेशन होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है, इसका डायग्राम बनाने को भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो हम समझते हैं पहले तो बॉयल्स लॉ होता क्या है। दिस लॉ वॉज फॉर्मुलेटेड बाय द रॉबर्ट बॉयल इन 1662, यानी इस लॉ को पहली बार दिया था रॉबर्ट बॉयल ने। कब दिया था? 1662 में दिया था, 1662 में दिया था। उन्होंने क्या कहा था? द एब्सोल्यूट प्रेशर ऑफ द गिवन मास ऑफ द परफेक्ट गैस वेरीज इन्वर्सली टू इट्स वॉल्यूम व्हेन द टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट। ये पॉइंट ध्यान रखना है, टेम्परेचर क्या होता है इसके अकॉर्डिंग कांस्टेंट होता है, यानी जब टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाए परफेक्ट गैस का, जो हमारी परफेक्ट गैस है, अगर उसका हम टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं, अगर हम प्रेशर को इंक्रीज करते हैं तो वॉल्यूम क्या होता है? डिक्रीज होता है, यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि इन्वर्सली अगर प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो वॉल्यूम कम होगा, और वॉल्यूम को इंक्रीज करोगे तो प्रेशर डिक्रीज होगा। ये हमें बताता है बॉयल्स लॉ। जैसे कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा पीवी डायग्राम में, पीवी डायग्राम के थ्रू हम समझ सकते हैं। जैसे जैसे देखो क्या हुआ, जैसे हम वॉल्यूम को इंक्रीज करते गए तो प्रेशर क्या होता गया, हमारा डिक्रीज होता गया है। तो इसके अकॉर्डिंग जो इक्वेशन बनती है वो बनती है P1V1 इक्वल टू P2V2, यानी प्रेशर अगर इंक्रीज होगा तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, वॉल्यूम अगर इंक्रीज होगा तो प्रेशर हमारा क्या होता है? डिक्रीज होता है। ये हमें बताता है हमारा बॉयल्स लॉ। और इसमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि इसके अंदर जो टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट होता है, इसको हम कहते हैं। दोस्तों जैसे कि अभी हमने बात किया था बॉयल्स लॉ का, अब हमारा जो नेक्स्ट जो लॉ आता है इसके अंदर वो आता है चार्ल्स लॉ। तो चार्ल्स लॉ क्या कहता है? इसको जो फ्रेंचमैन जैक्स एसिचोल्स ने 1787 में पहली बार इसको फॉर्मुलेट किया था। उन्होंने दो डिफरेंट फॉर्म्स बताई थी, दो डिफरेंट स्टेटमेंट दी थी। वो पहली स्टेटमेंट क्या थी? उन्होंने ये कहा था अगर हम अपने जो परफेक्ट गैस हो उसको हम अगर कांस्टेंट प्रेशर पे उसका अगर हम टेम्परेचर को अगर वेरीज करें तो उसका वॉल्यूम भी क्या होता है? वेरीज होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। यानी कि अगर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखा, यानी हमारा परफेक्ट गैस है उसका प्रेशर क्या है? कांस्टेंट है, तो वहाँ पे अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो उसका जो वॉल्यूम होता है वो भी क्या होता है? इंक्रीज होता है। ठीक है, ये हमें बताता है चार्ल्स की जो फर्स्ट स्टेटमेंट है। तो बहुत आसान सा, बहुत सिंपल सा, बेसिक सा डिफरेंस है बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ में। तो चार्ल्स लॉ के अंदर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखते हैं और बॉयल्स लॉ को हम टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं। वहाँ पे जो प्रेशर और जो हमारा वॉल्यूम होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और इसके अंदर जो हमारा वॉल्यूम और जो टेम्परेचर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब कि अगर यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम को इंक्रीज करते हैं तो टेम्परेचर भी क्या होता है? इंक्रीज होता है। ठीक है, तो ये हमारे चार्ल्स लॉ हमारे की जो फर्स्ट स्टेटमेंट वो यही कहती है कि द वॉल्यूम ऑफ द गिवन मास ऑफ द परफेक्ट गैस वेरीज डायरेक्टली एज इट्स एब्सोल्यूट टेम्परेचर व्हेन द एब्सोल्यूट प्रेशर रिमेन कांस्टेंट। तो जैसे कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था, अगर प्रेशर हमारा कांस्टेंट है तो जो वॉल्यूम है और जो उसका टेम्परेचर है वो क्या है? एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि वॉल्यूम को इंक्रीज करते हो तो टेम्परेचर भी क्या होगा? इंक्रीज होगा। अगर वॉल्यूम को डिक्रीज करते हो तो टेम्परेचर भी क्या होता है? डिक्रीज होता है। और इसकी जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ये कहती है ऑल द परफेक्ट गैस चेंज इन वॉल्यूम,
यानी जितनी भी परफेक्ट गैस है उनका वॉल्यूम क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। कितना चेंज होता है, 1/273 ऑफ इट्स ओरिजिनल वॉल्यूम, यानी जितना उसका ओरिजिनल वॉल्यूम हो उसका 1/273 जो पार्ट होता है उसका वॉल्यूम डिक्रीज हो जाता है। अगर उसका जो डिग्री है यानी उसका टेम्परेचर है वो क्या करता है, 1 डिग्री इंक्रीज कर दें। यानी अगर 0 से अगर 1 डिग्री हमने इंक्रीज कर दिया तो उसका जो वॉल्यूम है उसका वो कितना चेंजेस आएगा, तो 1 डिग्री चेंज करने पे जो उसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा वो होगा 1/273 ऑफ इट्स ओरिजिनल वॉल्यूम। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। यहाँ पे प्रेशर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये हमें चार्ल्स लॉ कहती है। फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। चार्ल्स लॉ की 2 स्टेटमेंट होती है। इसको किसने दिया था, जैक्स एसी चार्ल्स ने दिया था, 1787 में दिया था। और इनकी पहली स्टेटमेंट ये कहती है अगर हम एब्सोल्यूट प्रेशर को कांस्टेंट रखते हैं तो जो इसका हमारा परफेक्ट गैस का जो वॉल्यूम है और जो उसका टेम्परेचर वो एक दूसरे के प्रोपोर्शनल होती है। यानी वॉल्यूम को इंक्रीज करोगे तो वॉल्यूम को इंक्रीज करोगे तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा, और वॉल्यूम को डिक्रीज करोगे तो टेम्परेचर भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज होगा। और दूसरी स्टेटमेंट ये कहती है अगर टेम्परेचर हम इंक्रीज भी करते हैं तो कितना वॉल्यूम में चेंज आएगा। तो अगर हम 1 डिग्री चेंज करते हैं टेम्परेचर के अंदर तो उसका जो वॉल्यूम होता है उसमें 1/273 उसके ओरिजिनल वॉल्यूम का उतना चेंजेस उसके अंदर आ जाता है। यानी कि 1 डिग्री अगर इंक्रीज करेंगे तो 1/273 उसका जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाएगा। अगर वॉल्यूम को 1 डिग्री कम करते हैं तो उसका जो ओरिजिनल वॉल्यूम में से 1/273 उसका वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा। ये इसकी चार्ल्स लॉ हमें बताता है। तो दोस्तों ये हमारी 2 स्टेटमेंट थी। इसकी इक्वेशन मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। इसकी 2 इक्वेशन क्या थी, मैं अपनी स्लाइड को थोड़ा साइड कर देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे चार्ल्स लॉ की इक्वेशन जो बनती है तो जिसमें मैंने बताया इसमें जो बनेगी v इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल t का होता है। तो जब हम उसका प्रोपोर्शनल का साइन ऐड करते हैं वहाँ पे कांस्टेंट होता है। तो एक इक्वेशन बनती है v/t। ठीक है, अगर 2 केस लेके चलेंगे तो v1/t1 इक्वल होता है v2/t2। और जो मैंने 1/273 का चेंज आता है अगर उसका वॉल्यूम में कितना चेंज आया है तो वो निकालना है। तो उसके लिए हमें एक नई इक्वेशन बनती है v=v0 + v0t/273। यहाँ पे v0 क्या है, यहाँ पे ओरिजिनल वॉल्यूम है और t क्या है यहाँ पे उसका टेम्परेचर। तो इसके बेसिस से हम यहाँ पे कितना चेंजेस आया उसके वॉल्यूम में वो भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हमने 2 इसके जो हमारे परफेक्ट गैस के 2 लॉ को हमने एक्सप्लेन कर दिया। पहला बॉयल्स लॉ एंड द चार्ल्स लॉ। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट लॉ। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं हमने परफेक्ट लॉज के जो परफेक्ट गैस के हमने जितने भी लॉज बात की। अभी हमने बॉयल्स लॉ को एक्सप्लेन किया, हमने चार्ल्स लॉ को एक्सप्लेन किया। अब हमारा जो आता है इसके अंदर थर्ड लॉ आता है वो होता है हमें गे-लुसाक लॉ। तो गे-लुसाक लॉ ये क्या कहते हैं, ये कहता है कि जो एब्सोल्यूट प्रेशर होता है गिवन मास का वो वेरीज करता है डायरेक्टली एब्सोल्यूट टेम्परेचर। यानी जो प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, टेम्परेचर के। कब, जब उसका वॉल्यूम क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ठीक है, तो ये हमारा गे-लुसाक लॉ कहता है। यानी P जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है T के। प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं तो वहाँ पे एक कांस्टेंट यानी P आ जाएगा KT। और यहाँ से हम जब K का फॉर्मूला निकालेंगे P/T = K, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई जाए। अगर 2 डिफरेंट कंडीशन लेकर चलेंगे तो एक ऑप्शन बनती है यहाँ पे P1/T2 फॉर P1/T1 इक्वल टू होता है P2/T2। तो ये हमारा गे-लुसाक लॉ कहता है। मैं इसको आपको बहुत आसान लैंग्वेज में हिंदी में समझाता हूँ कि अगर हमारा वॉल्यूम कांस्टेंट है तो जो एब्सोल्यूट प्रेशर होता है वो वेरीज करता है डायरेक्टली एब्सोल्यूट टेम्परेचर के। यानी कि अगर प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो टेम्परेचर भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। प्रेशर को डिक्रीज करोगे तो वॉल्यूम भी क्या होगा, टेम्परेचर भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। नहीं, प्रेशर इंक्रीज करने पे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है और प्रेशर डिक्रीज करने पे टेम्परेचर भी डिक्रीज हो रहा है। कब, जब हमारा वॉल्यूम क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये हमें कौन बताता है, गे-लुसाक लॉ। तो जितने भी हमारी आइडियल गैस इक्वेशन जो हम मानते हैं परफेक्ट गैस के लिए जो होती है बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, गे-लुसाक लॉ, इनका जो कॉम्बिनेशन से एक और लॉ बनाते हैं, एक आइडियल गैस इक्वेशन होती है। तो वो यहाँ पे स्क्रीन पे मैंने दिखाया था। बॉयल्स लॉ का यूज़ करके हम जो इक्वेशन बनाते हैं वो होती है P1V1 = P2V2। चार्ल्स लॉ का यूज़ करके जो हम इक्वेशन बनाते हैं वो होती है V1/T1 इक्वल होता है V2/T2 के। और गे-लुसाक लॉ का इस्तेमाल करके हम एक इक्वेशन बनाते हैं वो होती है P1/T1 इक्वल होता है P2/T2। अब इन तीनों इक्वेशन को कंबाइन करके एक नया रिलेशन निकालते हैं जिसको हम कंबाइंड लॉ भी कहते हैं। P1V1/T1 इक्वल होता है P2V2/T2 के। और एक यहाँ पे एक आइडियल गैस इक्वेशन हम यूज़ करते हैं PV = nRT। R क्या है यहाँ पे, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। ठीक है, T क्या है यहाँ पे, टेम्परेचर। V क्या है हमारे यहाँ पे, वॉल्यूम। P क्या है यहाँ पे, हमारा एब्सोल्यूट प्रेशर। तो दोस्तों आज की वीडियो में जितनी भी परफेक्ट गैस की जितनी भी लॉज होते हैं, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, गे-लुसाक लॉ, उनके कॉम्बिनेशन से जो इक्वेशन बनती हैं उन सबको हमने आज की वीडियो में समझा। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए।